मच्छरों ने आदमी के ऊपर अटैक किया पर निशाना चूकने के कारण सूंड फंस गया। दरअसल यहाँ पर मच्छरों ने इंसानों को काफी ज्यादा परेशान करके रख दिया था, इसीलिए इंसानों ने मच्छरों से बचने के लिए सेफ्टी के साथ खुद को भी काफी ज्यादा मजबूत कर लिया है। नहीं करो भाई। एक मच्छर ने तो आदमी के टकले का सफिया किया Oh my God! और उसे अपना टारगेट बनाया। गजब। जैसे ही भल्लाल देव का नाम लेकर वार किया तो सूंड के साथ पूरा शरीर झनझना गया। साले इंसानों का इतना ज्यादा सेफ्टी देखकर इलाका छोड़कर भाग जाते हैं। खतरनाक लोग हैं। जिसके बाद एक ट्यूशन ज्वाइन कर लेते हैं जहाँ पर इंसानों का खून चूसने का ट्रेनिंग दिया जाता है। कैसा हरा है? सबसे पहले यहाँ पर मच्छरों को नाश्ते में मलेरिया का वायरस पिलाया जाता है और फिर जहरीली गैसों में सरवाइव करा के खतरनाक धुएं से इन्हें गुजारा जाता है और फिर उसके बाद सभी मच्छरों को ग्राउंड स्कूल में घुसाया जाता है। मगर क्यों? जिसके बाद एक मच्छर इन सबको बताता है कि इंसानों की किस जगह पर काटना सबसे ज्यादा बेस्ट रहेगा। बाप रे बाप। इसका पार्ट 2 चाहिए तो कमेंट करो।